देखो अरे 1 किलो दे दे। दाम लगाया नहीं मौसी। नहीं पड़े भैया, कम तो 30 रुपए कर दो। अब दे दे। पैसा बता। बड़ा खाने के लिए नहीं है। 100 ग्राम। आप पैसे दे दो। तो ये ज़्यादा लगा रहे हैं तो 4 रुपये दे दो। काटे नहीं नमक नहीं छीटे। मम्मा मोबाइल पे तीनों पर सामान लिखा है। एक पर नहीं खाएंगे तो रात में नहीं खाएंगे। तो दे ta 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 ta